अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह पाक हर किसी को दीन और दुनिया में कामयाबी अता फ़रमाए, आमीन। आज की वीडियो यूपीएस बैटरी में वाटर फिलिंग की है, जो कि बहुत ही इजी है। यूपीएस की बैटरी में पहले वाटर फिलिंग यूपीएस मैकेनिक करता था। एक बार मैंने देखा था, आज पता किया, लेकिन कोई यूपीएस मैकेनिक नहीं ढूंढा। तो मैंने सोचा क्योंकि यूपीएस काफ़ी ज़्यादा बीप की आवाज़ दे रहा है तो ख़राब ना हो जाए, तो आज मैं खुद से ही वाटर फिलिंग कर रही हूँ। वाटर फिलिंग इंतहाई आसान है। आप घर का पानी यूज़ नहीं करें, जो बाज़ार में पानी आता है फ़िल्टर वाला, वो वाली बोतल मंगा लें और इसके सारे ढक्कन एक बार ओपन कर दें और ढक्कन को पास ही रख दें। और जो बोतल पानी की आप मंगाई है उसको जितने भी होल हैं इन सब में बराबर मिकदार में ऐड करें। किसी भी होल में कम ज़्यादा नहीं ऐड करें, इसके लिए बहुत ख़ास ख्याल रखना पड़ता है। तो एक बोतल पानी की मंगाई थी, इतना ही पानी कम हुआ था, इस वजह से वो मैंने ऐड कर दिया है। और पानी ऐड करने के बाद फ़ौरन इन ढक्कन को मैंने बंद नहीं किया था, बल्कि मैं तकरीबन 15-20 मिनट वेट किया है। और उसके बाद जब मैंने सोचा कि अब वाटर स्टेबल हो गया होगा, उसके बाद मैंने 6 जो भी ढक्कन ओपन किए थे सबको क्लोज़ कर दिया, ये देखें। और बैटरी ठीक से चार्ज पकड़ने लग गई है। तो बहुत ही इजी है बैटरी में वाटर फिलिंग। ये घर के छोटे छोटे काम होते हैं जो इंसान खुद भी कर सकता है, लेकिन हम मैकेनिक का वेट करते रहते हैं और उसमें काफ़ी ज़्यादा परेशानी होती है, क्योंकि मैकेनिक कहीं और काम गए होते हैं तो वो अवेलेबल नहीं होते। उम्मीद है आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। अगर आप अपने घर की यूपीएस की बैटरी का वाटर खुद से फिल करना चाहते हैं तो कोई मुश्किल काम नहीं। जैसा कि मैंने वीडियो में शेयर किया, ऐसे सब ढक्कन ओपन करने हैं और सब में पानी एक ही मिकदार में ऐड करना है। ऐसा कभी नहीं करना कि एक ढक्कन ओपन किया और उसी में सारा पानी फिल कर दिया। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। थैंक्स फॉर वॉचिंग।